नमस्कार अभी अनार के प्लांट में काफ़ी सारे फार्मरों ने इथल का स्प्रे कर दिया है इथल स्प्रे हो जाने के बाद जो अनार के प्लांट में सबसे ज़्यादा मेजर पेस्ट का प्रॉब्लम है तो थ्रिप्स का है तो अभी हम आपको बताएंगे कि अनार के प्लांट में थ्रिप्स कैसे कैसे नुकसान पहुंचाती है तो इथल के स्प्रे के बाद जो नई पत्तियाँ निकलती है उस पर सबसे पहले थ्रिप्स अटैक करती है थ्रिप्स क्या करती है तो कि जो छोटे छोटे अपने मुखांगों है उससे रस चूसती है उससे क्या होता है तो प्लांट की जो नई पत्तियाँ है उसमें क्लोरोफिल कंटेंट कम हो जाता है उससे प्लांट अपना जो है वो खुराक नहीं बना पाता है इससे हिसाब से जो पत्तियां है वो अपनी ऊपर की तरफ मुड़ जाती है और जो अपनी वृद्धि है नई लीव्स की वो रुक जाती है और जो नए फल और फ्रूट आते हैं ना के उसमें भी थ्रिप्स क्या करती है तो भी छोटे छोटे मुखांगों से फल और फ्रूट से रस चूसती है उससे क्या होता है तो फल और फ्रूट पे ग्रीन या वाइट कलर के जो धारदार दार धब्बे हो जाते हैं वो हमें फ्रूट और फल पे आसानी से दिखाई देता है तो जो ये थ्रिप्स है वो अनार के प्लांट में इस तरह से नुकसान पहुंचाती है तो अभी जो है ये थ्रिप्स का जो है वो इस हिसाब से ज़्यादा आती है तो भी गर्म और शुष्क जो मौसम रहता है उसमें ज़्यादा अटैक करती है नाइट्रोजन का उर्वरक है हम फील्ड में ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं उसके हिसाब से भी ज़्यादा अटैक होता है और ज़्यादा खरपातवार हमारे फील्ड में होता है तो भी ये होता है और जो हमें वाटर मैनेजमेंट है वो अच्छे से नहीं करते हैं तो भी होता है तो जो फ्रूट और फल है उसकी जो थ्रिप्स के हिसाब से क्वालिटी डाउन होती है और कभी काफ़ी अलग है वो भी तरह के नुकसान होते हैं जैसे कि जैसे कि नई प्लांट की वृद्धि रुक जाना फूल गिर जाना फूल और फ्रूट पे धब्बे हो जाना तो अभी हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे कि थ्रिप्स में कौन कौन सी स्प्रे करेंगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा क्योंकि थ्रिप्स में क्या है हमें लाइफ साइकिल को तोड़ना पड़ता है तो अनार में क्या पहले जो छोटी छोटी बहुत थ्रिप्स आती थी वो कभी क्या है अभी आसानी से दिखाई भी नहीं देती थी तो अभी जो नई आई है एक दो साल से वो थ्रिप्स वो थ्रिप्स अभी हम कभी कभी देखते हैं जैसे कि डाली को जो मोबाइल पे रखते तो गिरती और जल्दी से ही उड़ जाती है तो ऐसी जो थ्रिप्स है वो पहले अनार में दिखाई नहीं देती थी ज्यादा अभी एक दो साल से वो थ्रिप्स ज्यादा दिखाई देने लगी है तो अभी क्या हमें जो बोला कि लाइफ साइकिल तो तोड़ना पड़ेगा तो अभी हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे कि कौन कौन सी दवा का स्प्रे करने से हमको बढ़िया सा रिजल्ट थ्रिप्स में मिलता है और थ्रिप्स का कंट्रोल जो है अच्छी तरह से करना पड़ता है क्योंकि क्या है कि हमें जो क्वालिटी वाला माल नहीं मिलता और जो अभी हम जो उसका डैमेज होता है वो अभी हम सीजन से ले अंत तक वो दिखाई पड़ता है और जैसे कि मान लो कि जो फूल और फ्रूट में जो जब माल सेट होता है तब छोटा छोटा डैमेज दिखता है तो पूरा अंत तक आप देखते हो तो पूरा जो जैसे जैसे फ्रूट मोटा हो जाता है वैसे वैसे वो जो डैमेज है उसका जो बड़ा होने के बाद हमारे दिखाई देने लगता है और उसका जो डैमेज है वो हमें लास्ट तक दिखता है आभार